किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेदिक समाधान को सब्सक्राइब जरूर करें। सूखी खांसी के निदान के लिए कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे। खांसी में काली मिर्च और मिश्री मुंह में रखें, इससे गला भी खुल जाता है। काली मिर्च और मिश्री सम भाग में पीस लें, इसमें इतना घी मिलाएं कि गोली बन जाए। इस गोली को मुंह में रखकर चूसें, हर प्रकार की खांसी में लाभ होगा। 10-10 काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटें। रात को काली मिर्च और दूध गर्म करके पिएं। गाजर का रस 310 ग्राम, पालक का रस 125 ग्राम मिलाकर पीने से श्वास नली की सूजन यानी ब्रोंकाइटिस में आराम होता है। सूखी खांसी में बादाम मुंह में रखने से गला तर रहता है, खांसी में लाभ होता है। पके हुए आम को गर्म राख में दबाकर भूनकर ठंडा होने पर चूसें, इससे सूखी खांसी ठीक हो जाती है। खजूर सूखी खांसी में लाभदायक होता है। गन्ने का रस पीने से सूखी खांसी में लाभ होता है। छाती की घबराहट भी कम हो जाती है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।